ये हम आपको कबूतरों के साउंड सुना रहे हैं। ये देखें, मेरे पास तकरीबन सारे नर हैं, 4 या 5 मादियाँ होगी। तकरीबन सारे के सारे नर हैं, सारे के सारे नर हैं। आप देख सकते हैं ना, ये सारे के सारे नर हैं, तकरीबन सारे। ये भी छोटा बच्चा है, देखो काला काला बबरा जो है ना, ये भी बड़ा हो गया अभी, गुरगुट गुरगुट कर रहा है। ये एक ये शेराजी है ना।